सर आपको बोल नसीम भाई म्यूजिक बंद करा दीजिए ना। अरे नहीं कुछ आ रहा है भैया आइए। Film making is always a serious business, you know. Yeah. Tell us your session with the film and how you decided to sponsor the film. I didn't sponsor the film, first of all, and I was doing a theater, and when my producers and my coordinator came and they saw my play, and they really liked me, so they said come and give me an audition. I want to check out how you really are, how you can blend in the character and all. So when I went for the auditions, I realized that they wanted me to be the hero's best friend, and unfortunately for the hero, he was extremely, extremely good looking. And he was not blending in the character, so they thought he's not that good enough, so we'll just choose him over him. So they chose me for the film, and now here I am standing in front of you. Okay, what do you think about the film? Might be you have already seen the trailer or the promo of the film, Sala Santi, and how interesting the title will look, really catchy. Okay. I didn't understand your question. My question is, you know, what your take on the entire project Dil Sala Santi, and what do you like best about the film? What I like best about the film is they have, the producers and the director, they have taken good points from every actor and they have enhanced it so that everybody gives their best shot and the film is then the best. That's what I've thought. Okay, you know, film is releasing on 5th of August. Yeah. What will be the promotional strategy, though you are associated yourself with the film? What is the promotional strategy? You know, promotion is very necessary for yes. any film. जी प्रमोशंस वी गोना लॉन्च आर ट्रेलर वी गोना लॉन्च एवरीथिंग एंड वी गोना गो टू टीवी सीरीज नाउ जी इज़ प्रमोटिंग आर म्यूजिक एंड आई एम ऑल्सो थैंकफुल टू मिस्टर अभिषेक अग्रवाल भारत पॉटरीज लिमिटेड के मालिक जो हैं जिन्होंने ये इवेंट हम लोग के लिए स्पॉन्सर किया हुआ है एंड ही इज़ गोना प्रमोट अस एंड वी गोना गो टू डिफरेंट मीडियाज वी गोना प्रमोट अस वी गोना गो फॉर सिटी टूर्स वी गोना गो आउट ऑफ इंडिया वी गोना गो टू कैनेडा वी गोना गो टू ऑस्ट्रेलिया टू प्रमोट द फिल्म अलॉन्ग विद जिमी जी एंड शक्ति जी So the basic thing which is going to stay around is we're going to be in the media, we're going to be in the public for as long as we can because it is also my debut film and so that's how it is going to be. Okay, as you said, you mentioned earlier, just right now, you're going to be the TV series. Is there anything there in the pipeline where we'll see you on Kapil Sharma show or somebody apart from this? Kapil Sharma show and Comedy Nights Kapil. I would definitely want to go there, but as of now, we have not planned anything about that. And once the date releases, we'll let you know. My co-star Madalsa Sharma, she has done 21 multilingual films, not just Hindi, something which is Telugu and Kannada and German and Punjabi and so many Marathi films she has done. So, and she's too down to earth for someone who has done so many films and. And she was very passionate and she was very cooperative with me. She always wanted me to give my best shot. She has helped me a lot throughout the shoot and that's what I love about her. Okay, what message do you want to give to the audience why they come and be a part of Dil Sala Santi? Dil Sala Santi is an action-based romantic film. In this film, we have shown that if you really love someone, I think you should work really hard on it. You should not give up. And that's everything the film is all about. So if you watch this film, you will definitely get to learn a lot of things. Thank you. चलो पूछेंगे वो वहाँ वहाँ देखेंगे। How you become a part of it? We just sponsor this event, which is music launching for this movie. This is the first time we are promoting some Bollywood movies. Why you feel the need of it? You know. सी टुडे यू नो आज का टाइम जो है विच इज़ वेरी टेंस मूवमेंट्स सो एवरी वन वॉन्ट्स टू हैव अ एंटरटेनमेंट सोर्स एंड दैट इज़ द रीज़न वी वॉन्ट टू कनेक्ट विद द एंटरटेनमेंट विच गिव्स रिलैक्सेशन एंड पीपल कीप वॉचिंग मूवीज सो वी थिंक वी थॉट कि ब्रांडिंग वुड बी द राइट वे दैट See, we have a saloon business also, and in Jaipur we have saloons, which one year we had promoted 180 movies in our saloon. So we thought that this is the right way. Is there any chance you will produce some film? I hope so. Okay,
what do you think best about the film? You know, this project, the Idil Salasanki. What do you think is the best part of the project? Sorry? What do you think the best part best of the project of the Idil Salasanki? What do you think best about the film? See, this is a new star cast and some. I heard the music, it's very nice. So do you think half the battle you won when somebody like Rajpal Yadav and Filmpal comes on board and reads your music of your film, you know, it will give more visibility to the audience, to the public? Yes. Do you agree with this? Yeah. How proud you feel when someone like Rajpal Yadav caliber, you know, he comes on stage and do the music launch of your film? Sorry? How proud you feel, you know? जब राजपाल यादव की हम बात करते हैं, बहुत बड़े दिग्गज कलाकार हैं, उन्हें किसी तारुफ की इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, और जब वो आके म्यूजिक का लॉन्च करते हैं तो कितने ज्यादा लोगों तक बात पहुंचती है, कितना प्राउड मोमेंट है। सी, आज के जमाने में यू नो व्हाट्सएप, ट्विटर, मीडिया, फेसबुक, तो प्रमोशन बहुत जल्दी होता है, एंड अगर कोई सेलिब्रिटी जुड़ता है तो पीपल लाइक टू वॉच ऑल्सो। क्या कहना चाहेंगे इसके बाद, किससे जुड़ता हुआ देखेंगे हम आपको? हम लोगों ने अभी रिसेंटली कुछ मूवीज़ को प्रमोट किया था रिसेंटली, जैसे मदार है और भी कुछ मूवीज़ हैं, तो हम लोग करते रहते हैं। थैंक यू। फिर भाई सबसे पहले जानना चाहूँगा दिल सालासंगी इस फिल्म के साथ आपका एसोसिएशन। मेरा एसोसिएशन यही है कि मैं यहाँ पर शुभकामनाएं देने आया हूँ, क्योंकि इसरार अहमद मेरे पुराने मित्र हैं और हम 10 से 15 साल से एक दूसरे को जानते हैं, शोज़ काफ़ी सारे किए हैं, कुछ एक फिल्मों में भी साथ में काम करने का इत्तेफाक हुआ था, लेकिन कुछ आगे पीछे हो गया है, लेकिन उससे ज़्यादा हम लोग पारिवारिक हमारा संबंध है। तो मैं समझता हूँ कि उनकी फिल्म की इस म्यूज़िक को मैंने सुना है, बहुत अच्छा म्यूज़िक है, और मैं समझता हूँ कि वक्त जानो म्यूज़िक को सुनो, और दिल सालासन की है लेकिन सारी कंपोजिशन मन की है। क्या आपने ट्रेलर वगैरह देखा है? हाँ, ट्रेलर देखा है मैंने, बहुत अच्छे लुक्स आए हैं, नए एक्टर, नए हीरो हीरोइन बहुत अच्छा दिख रहे हैं, और एक नया लुक, एक तरह से नए तरीके से शूट किया गया, मुझे लगता है कि आज की पीढ़ी को बहुत पसंद आएगा, और तमाम फैमिली फिल्म जैसा मुझे फील आ रहा है। ओके, प्रोफेशनल फ्रंट पे आप क्या कर रहे हैं अभी हाल में? आपकी फिल्म रिलीज जी मनी बैग एनिटी रिलीज़ हुई है मेरी, तो सब तरफ अच्छी चल रही है, और साथ साथ मैं अभी दूसरी फिल्मों को मैं काम में लगा हूँ, मैं मेरी एज एन एक्टर बहुत सारी फिल्में आ रही है, उपासना सिंह और मैं आ रहे हैं टेंशन मतलब यार जो नेक्स्ट मंथ आ रही फिल्म, आसरा फिल्म आ रही है अतुल कुलकर्णी और मैं हूँ, और रघुवीर यादव जी हैं, और आने वाली फिल्म तुक्का फिट है राजपाल यादव जी मैं हूँ, और एक फिल्म आ रही है निर्धार मराठी फिल्म है उसमें मैं मेन लीड कर रहा हूँ, एक होता लेखक मिल फैमिली 420 आ रही है उसमें मैं कॉमेडियन हूँ, तो बहुत सारी फिल्में अभी पाइपलाइन में, और एज ए प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी दो चार महीने में ही मेरी प्रोडक्शन की फिल्म भी शुरू हो जाएगी, और वीनस की तरफ से वीनस का एक यूट्यूब चैनल आया है, यूट्यूब पे मेरा एक से डेढ़ घंटे का मसाला 10 से 15 दिन में आप देख पाएंगे जो शूट हो गया, एडिटिंग प्रोसेस पर चल रहा है, और चंपक जी का मैं धन्यवाद करता हूँ कि वो मुझे एक नए अवतार में लेकर आ रहे हैं यूट्यूब के दर्शकों के लिए, जिसका नाम है सुनील पाल के जोक पाल। ये तो एक कलाकार के बस में नहीं होता, मैं तो एज ए कलाकार मुझे जो भी बुलाएगा, अब वो डिपेंड करता है स्टोरी पे और डायरेक्टर पे कि वो मुझसे कैसे काम करवाते हैं, कैसे काम निकलवाते हैं, क्योंकि वो टोटल वो डायरेक्टर का कॉल होता है, क्योंकि फिल्म इज अ डायरेक्टर मीडिया, स्टेज एक्टर मीडिया है, टेलीविज़न राइटर मीडिया है, वैसे ही फिल्म जो है वो डायरेक्टर मीडिया है, अगर डायरेक्टर ने फिल्म को संभाल लिया और एक्टर को संभाल लिया तो मुझे लगता है कि हर आदमी के अंदर एक नवाजुल सिद्दीकी है, और अगर नहीं संभाल लिया तो समझ जाओ कि फिर हर आदमी फिर आप करना सुनील पाल 100% करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, जा भाई कॉमेडियंस को कॉमेडियन तो सीरियस ही होते हैं, अभी मुझे आप देखिए मैं सीरियस हर आदमी एक आम आदमी की तरह ही कॉमेडियन हुआ तो क्या, वो भी का आम आदमी है, तो सीरियस में भी आप कर सकते हैं अगर मौका मिले तो करेंगे 100%। और किशा इनफैक्ट मैं एक होता लोगों जो मराठी फिल्म बोल रहा है, एक होता लेखक उसमें सीरियस रोल ही कर रहा हूँ, मैं एक फिल्म और बन रही है माई मिस्टेक उसमें भी मैं सीरियस रोल कर रहा हूँ सीरियस। वो कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? कहीं नहीं, बिल्कुल कोई चैलेंजिंग, क्योंकि आप जब एक बार सोच लेते हो कि इसमें मुझे जैसे
चैलेंजिंग इसलिए नहीं होता है क्योंकि एक आदमी का स्वभाव जो होता है वो कहीं हंसता है तो कहीं रोता भी है, कहीं हर्ट भी होता है, कहीं इमोशनल भी होता है, ये हर आदमी के अंदर होता है, तो कॉमेडियन के अंदर क्यों नहीं होगा। तो जब मुझे ये ठान लिया जाता है कि भाई आज हमको ये सीन करना है, तो उस तरह से आप व्यवहार करते हो, उस तरह से सोचते हो, उस तरह से बात करते हो, उस तरह से डायलॉग डिलीवरी करते हो, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आपको हेल्प करती है। और डायरेक्टर का बहुत बड़ा हाथ होता है उसमें, और मुझे लगता है कि मैं वो दो फिल्मों में मैंने खुद भी बहुत इन्जॉय किया सीरियस रोल करने में, और डायरेक्टर भी खुश रहे। तो मुझे लगता है कि यार मुझे ऐसा लगता है कि आगे चल के अगर मुझे कोई अच्छा मौका मिला है जिसमें सीरियस शेड भी दिखाना पड़ा, तो मैं कोशिश करूँगा और लोगों ने सपोर्ट किया तो शायद हो भी जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील पाल उर्फ रतन नूरा और आपको शुभकामनाएं दे रहा हूँ पूरा के पूरा हाउसफुल एक्शन एक्शन। थैंक यू सर। Yes, sir.